हेलो गाइज, आज हम बात करने वाले हैं DFCCIL की जो वैकेंसी निकली थी उसके जो CBT2 का पेपर लगा था 17 दिसंबर को, और उसका जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया गया है। तो सभी पोस्टों के लिए हम देखेंगे कि कितनी कट ऑफ गई है और जो DFCCIL का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो कब किया जाएगा, इसके बारे में आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे। एग्जीक्यूटिव सिविल के बारे में, तो एग्जीक्यूटिव सिविल के लिए जो अनरिजर्व कैटेगरी है उसकी कट ऑफ गई है 103.75, और जो शेड्यूल कास्ट है एससी कैटेगरी कट ऑफ गई है 103। जो शेड्यूल ट्राइब है एसटी कैटेगरी उसकी कट ऑफ गई है 99.25। जो ओबीसी कैटेगरी है नॉन क्रिमिलियर उनके लिए कट ऑफ गई है 103.75। जो ईडब्ल्यूएस है उनके लिए कट ऑफ गई है 103.75। जो पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट उनके लिए कट ऑफ गई है 88.50। और जो एक्स सर्विसमैन है उनके लिए कट ऑफ गई है 41। तो ये रही है एग्जीक्यूटिव सिविल की कट ऑफ। अब आप देख सकते हो रोल नंबर के अनुसार कि किनका डीवी कब रहेगा। तो इसमें दिया गया है रोल नंबर के अनुसार कि जिन व्यक्ति का डीवी 11 मार्च को है उनका जो मेडिकल है वो 12 मार्च को होगा। तो आप अपने रोल नंबर के अनुसार देख सकते हो। 11 मार्च को डीवी है उनका 12 मार्च को मेडिकल होगा। जिनको 12 मार्च का डीवी है उनका 13 मार्च का मेडिकल है। यह आप नंबर अनुसार देख सकते हो। अब हम देखते हैं एग्जीक्यूटिव जो ह्यूमन रिसोर्स है HR उसकी क्या कट ऑफ गई है उसके बारे में। तो एग्जीक्यूटिव HR के अंदर जो अनरिजर्व कैटेगरी है उसकी कट ऑफ गई है 76.75। शेड्यूल कास्ट की कट ऑफ गई है 71.75। ST कैटेगरी कट ऑफ गई है 67 कट ऑफ गई है। और जो OBC कैटेगरी है उसकी कट ऑफ गई है 72.50। और PWD कैंडिडेट है उनकी कट ऑफ गई है 65। और एक्स सर्विसमैन की कट ऑफ गई है 62.50। जो एग्जीक्यूटिव HR की जो DV है वो 13 मार्च को होगा, और इनका जो मेडिकल है वो 14 मार्च को होगा। आप रोल नंबर अनुसार देख सकते हो। अब हम देखते हैं एग्जीक्यूटिव जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है IT उसकी क्या कट ऑफ गई है उसके बारे में हम देखते हैं। तो एग्जीक्यूटिव जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी IT उसकी अनरिजर्व कैटेगरी कट ऑफ गई है 82.25। शेड्यूल कास्ट की कट ऑफ गई है 78.25। और जो OBC नॉन क्रिमिलियर है उसकी कट ऑफ गई है 82.75। और जो एक्स सर्विसमैन है उनकी कट ऑफ गई है 85.50। और एग्जीक्यूटिव जो IT है उनके जो DV है DV की तारीख 13 मार्च से 2024 है, और जिनका मेडिकल है वो 14 मार्च 2024 को होगा। अब हम देखते हैं एग्जीक्यूटिव जो इलेक्ट्रिकल है उसकी क्या कट ऑफ गई है उसके बारे में। तो एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल है उसके लिए अनरिजर्व कैटेगरी कट ऑफ गई है 98.25। SC कैटेगरी कट ऑफ गई है 92.75। ST कैटेगरी कट ऑफ गई है 85। जो OBC कैटेगरी है नॉन क्रिमिलियर उसकी कट ऑफ गई है 98.75। जो EWS कैटेगरी है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन उनकी कट ऑफ गई है 97.50। और जो PWD कैंडिडेट है उनकी कट ऑफ गई है 83। और एक्स सर्विसमैन है उनकी कट ऑफ गई है 75.50। और जो एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल है उनके लिए जो DV की डेट है वो 22 मार्च है, और जिनका मेडिकल होगा वो 23 मार्च को होगा। अब हम देखते हैं एग्जीक्यूटिव फाइनेंस। तो एग्जीक्यूटिव फाइनेंस की क्या कट ऑफ रही है उसको देखते हैं। तो एग्जीक्यूटिव फाइनेंस में अनरिजर्व कैटेगरी कट ऑफ गई है 78। SC कैटेगरी कट ऑफ गई है 73.75। और जो ST कैटेगरी है उसकी कट ऑफ गई है 65.25। OBC नॉन क्रिमिलियर की कट ऑफ गई है 72.75। और जो EWS कैटेगरी है उसकी कट ऑफ गई है 87.50। PWD कैंडिडेट है उनकी कट ऑफ गई है 73। और जो एक्स सर्विसमैन है उनकी कट ऑफ गई है 57.50। जो एग्जीक्यूटिव फाइनेंस है उनके लिए जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसकी डेट है 27 मार्च 2024, और इनका मेडिकल अगले दिन 28 मार्च 2024 को होगा। अगला है जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल। तो जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल की क्या कट ऑफ रही है CBT2 में। जूनियर एग्जीक्यूटिव जो मैकेनिकल है उनके अनरिजर्व कैटेगरी कट ऑफ गई है 102.3529। जो SC कैटेगरी है शेड्यूल कास्ट उनकी कट ऑफ गई है 102.1008। जो OBC नॉन क्रिमिलियर है उनकी कट ऑफ गई है 101.8487। और एक्स सर्विसमैन है उनकी कट ऑफ गई है 102.6050।
और जो जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल है उनके लिए जो डीवी की डेट है वो 27 मार्च 2024 है और जिनका मेडिकल होगा वो 28 मार्च 2024। अब अगली वैकेंसी थी जूनियर एग्जीक्यूटिव सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन। तो इसकी क्या कट ऑफ रही है उसके बारे में हम देखते हैं। तो जूनियर एग्जीक्यूटिव जो सिग्नल टेलीकम्युनिकेशन है उनकी अनरिजर्व कैटेगरी कट ऑफ गई है 91.5385। एससी कैटेगरी कट ऑफ गई है 83.5897। एसटी कैटेगरी कट ऑफ गई है 74.8718। ओबीसी नॉन क्रिमिनल कैटेगरी कट ऑफ गई है 90.5128। और जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है उसकी कट ऑफ गई है 86.9231। और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उनकी कट ऑफ गई है 60.5128। एक्स सर्विसमैन कट ऑफ गई है 76.6667। तो जूनियर एग्जीक्यूटिव जो सिग्नल टेलीकम्युनिकेशन है उनकी जो डीवी डेट है वो 14 मार्च 2024 है। तो जिनका 14 मार्च 2024 को डीवी होगा उनका मेडिकल 15 मार्च 2024 को होगा। आप रोल नंबर अनुसार देख सकते हो। और जिनका 15 मार्च 2024 को डीवी होगा उनका मेडिकल 16 मार्च 2024 को होगा। और जिनका 18 मार्च 2024 को है उनका 19 मार्च को मेडिकल होगा। और जिन व्यक्तियों का जूनियर एग्जीक्यूटिव सिग्नल टेलीकम्युनिकेशन का 19 मार्च को डीवी है उनका 20 मार्च को अगले दिन मेडिकल होगा। और जिनका 20 मार्च का है उनका 21 मार्च 2024 को मेडिकल होगा। और जिनका 21 मार्च का है उनका 22 मार्च का अगले दिन मेडिकल होगा। अब हम बात करते हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल है उसके लिए क्या कट ऑफ गई है उसके बारे में। तो जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल के लिए अनरिजर्व कैटेगरी कट ऑफ गई है 93.25। शेड्यूल कास्ट की कट ऑफ गई है 90। और शेड्यूल ट्राइब की कट ऑफ गई है 76। और ओबीसी नॉन क्रिमिनल की कट ऑफ गई है 93। और जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है उनकी कट ऑफ भी 93 गई है। और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उनकी कट ऑफ 87.50 गई है। और जो एक्स सर्विसमैन है उनकी कट ऑफ गई है 73.50। और जो जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल है उनके लिए जो डीवी डेट है वो 26 मार्च 2024 है और इनका जो मेडिकल है वो 27 मार्च 2024 को होगा। अब हम देखते हैं जो एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन एंड बिजनेस डेवलपमेंट की जो पोस्ट थी उनके लिए जो कैंडिडेट CBAT है कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट उसके लिए कितने कैंडिडेट पास किए हैं उसके बारे में। तो जो एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन एंड बिजनेस डेवलपमेंट है उनका जो CBAT है कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट वो 24 मार्च 2024 को शेड्यूल किया गया है टेंटेटिव। बाकी जानकारी आपको ऑफिशियल वेबसाइट या DFCCL आपको SMS या मेल के द्वारा भेज दी जाएगी। जो ऑपरेशन बिजनेस डेवलपमेंट है उनके लिए जो CBAT के लिए क्वालिफाई किए गए कैंडिडेट उनके लिए क्या कट ऑफ रही है। तो अनरिजर्व कैटेगरी कट ऑफ रही है 83.15। जो SC कैटेगरी है उसकी कट ऑफ गई है 76.0526। जो ST कैटेगरी है उसकी कट ऑफ गई है 70.2632। जो OBC नॉन क्रिमिनल हैं उनके लिए कट ऑफ गई है 81.84। जो EWS कैटेगरी उनके लिए कट ऑफ गई है 80.2632। और जो PWD कैंडिडेट है उनको CBAT से छूट दी गई है तो उनका CBAT नहीं लगेगा। जो एक्स सर्विसमैन है उनकी कट ऑफ गई है 64.7368। हर कैटेगरी के अपने जो वैकेंसी है उसके 8 गुना कैंडिडेट पास किए गए हैं। आप अपने नंबर देख सकते हो उसके अंदर जो जो पास हुआ है उनके नंबर दिए गए हैं। जो एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन बिजनेस डेवलपमेंट है उसके लिए टोटल 1843 कैंडिडेट पास किए गए हैं।